दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कफ्ट्राइल सिरप के बारे में। कफ्ट्राइल सिरप खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक कॉम्बिनेशन दवा है। यह नाक और श्वास नली में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है। यह दवा बहती नाक, आंखों से पानी आना, छींक आना, गले में जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से भी राहत दिलाती है। इसे 5 साल से कम उम्र के बच्चों में यूज नहीं करना चाहिए। दोस्तों, कैसे लगी जानकारी कमेंट करके बताना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।